Hey guys, today's topic is consumer's equilibrium and how to attain consumer's equilibrium through IC approach. But before starting the topic, just want to request you all to watch the video till last, because I'm sure ki aapne clearly samajh jana hai ki IC approach ke through consumer equilibrium kaise attain karein. Okay, so now we start consumer's equilibrium. What is consumer equilibrium? So, consumer equilibrium is the condition where the money he is spent on any commodity gives equal satisfaction. Means, आपने जितने पैसे spend किया, जितने money spend किया किसी भी commodity को purchase करने पे, आपने जब उस commodity को consume किया, तो आपका जो satisfaction derive हुआ, वो उस money spent के level से equal होना चाहिए. Means what? Means, satisfaction derived should be equal to the worth of money. Okay, so now we'll talk about how to attain consumer equilibrium through IC approach, for which there are two conditions to be compulsorily satisfied. The first one is MRSXY, that is slope marginal rate of substitution, which indicates slope of IC is equal to PX upon PY, that is slope of budget line. So what does it states? It states that for attaining consumer equilibrium, IC and budget line should be tangent to each other. Means जो हमारा IC curve है और हमारी budget line है, दोनों tangent होने चाहिए एक दूसरे के. Okay? So guys, friends, जिसके भी MRS, budget line और IC curve के concept नहीं clear हो, मैंने description section में लिंक मेंशन किया है, सो गाइस गो थ्रू इट. ओके, सो नाउ द सेकंड कंडीशन इज आईसी शुड बी कॉन्वेक्स एट द पॉइंट ऑफ इक्विलिब्रियम. मींस हमारा जो पॉइंट है इक्विलिब्रियम का, उस पॉइंट पे हमारा आईसी कर्व कॉन्वेक्स होना चाहिए ओरिजिन के. ओके, सो दीज आर द टू कंडीशंस व्हिच आर टू बी सेटिस्फाइड फॉर अटेनिंग कंज्यूमर इक्विलिब्रियम. सो गाइस, जिसने भी अभी तक हमारा चैनल नहीं सब्सक्राइब किया हो, सो प्लीज सब्सक्राइब. And if there is any kind of suggestion, please comment in the comment box. Okay? So now look here. I have drawn the diagram to make you clearly understand the concept. On the x-axis, it is good X. On the y-axis, it is good Y. Okay? And the line PQ is the budget line. Look here, I have drawn three ICs. First, second, third, IC1, IC2, IC3. We're gonna discuss about each IC one by one. So first we'll discuss about IC1. Okay. So let's talk about IC1. On the IC1, there I have mentioned two point A and B. Okay. We have to decide that on the IC1 curve, if the consumer is attaining equilibrium or not. बट बिफोर दैट गाइज, आप याद करो कि मैंने आपको बताया था आईसी कर्व के प्रॉपर्टीज में कि हायर द आईसी कर्व लीड्स टू द हायर लेवल ऑफ सेटिस्फेक्शन. ओके, मीन्स क्या होता है कि हम जितना हायर जाएंगे आईसी कर्व के, हमारा सेटिस्फेक्शन लेवल उतना ही हायर होगा. सो व्हेन वी शिफ्ट फ्रॉम IC1 टू IC2, लुक हियर, व्हेन IC1 represent lower level of satisfaction and it is possible for the consumer to attain higher satisfaction by moving higher IC, means IC2, with the same amount of money. Means हमारा budget fix है, हमारा budget line fix है, PQ है. ओके, हम IC1 से IC2 की तरफ shift कर सकते हैं same budget में, तो हमारा सेटिस्फेक्शन लेवल ज्यादा होगा. ओके, व्हाई? बिकॉज हायर द आईसी कर्व, हायर लेवल ऑफ सेटिस्फेक्शन. ओके, सो ऑन IC1 कर्व देयर इज नो इक्विलिब्रियम पॉइंट, वी आर नॉट अटेनिंग इक्विलिब्रियम. ऑन द पॉइंट ए एंड बी, बोथ द कर्व्स आर इंटरसेक्टिंग ईच अदर, बट बोथ ऑफ द कंडीशंस आर नॉट सेटिस्फाइंग. ओके, नाउ इफ वी टॉक अबाउट IC2 कर्व, on IC2 curve there are three points, point C, E, D. Okay, if we talk about point C, so on the point C, neither of the any conditions are satisfying, nor the curve point C is convex at the point of origin, nor the at point C the IC curve is tangent to the budget line.
ओके सेम एज इन केस ऑफ डी, मतलब पॉइंट सी पे ना तो हमारा आईसी कर्व टेंजेंट है बजट लाइन के, ना ओरिजिन पे इक्विलिब्रियम के केस में कॉन्वेक्स है. बट इफ यू टॉक अबाउट पॉइंट ई, पॉइंट ई पे देखो हमारा दोनों कंडीशन सेटिस्फाइड हो रहा है. हमारा आईसी कर्व टेंजेंट भी है बजट लाइन के, मींस टच कर रहा है, और इक्विलिब्रियम पॉइंट जो है जहां पे टेंजेंसी पॉइंट है, मींस जहां पे टेंजेंट हो रहा है, जहां पे दोनों कर्व एक दूसरे को टच कर रहे हैं, वो पॉइंट हुआ इक्विलिब्रियम के, और वो पॉइंट हमारे ओरिजिन के कॉन्वेक्स है. ओके सो यहाँ पे दोनों कंडीशंस सेटिस्फाई हो रहे हैं. ओके सो दिस इज द पॉइंट ऑफ इक्विलिब्रियम. बट इफ यू टॉक अबाउट आईसी थ्री, एज आई हैव सेड कि आईसी रिप्रेजेंट हायर लेवल ऑफ सेटिस्फेक्शन व्हेन वी मूव हायर. ओके सो अब आप कहो कि हम आईसी टू पे ही क्यों, हम आईसी थ्री पे शिफ्ट कर जाते हैं, वहां हमें और ज्यादा सेटिस्फेक्शन मिलेगी. सो नाउ गाइज इफ वी विल टॉक अबाउट आईसी थ्री, हम आईसी थ्री की तरफ शिफ्ट तो कर जाए बट हमारा बजट इंक्रीज हो जाएगा. हम बजट लाइन को वहां पे टच नहीं कर रहे हैं. अगर हम बजट लाइन को वहां शिफ्ट करेंगे मींस हमारा मनी स्पेंट का जो अमाउंट है वो इंक्रीज करेगा. और हमें क्या करना है, हमें हमारे फिक्स्ड बजट में जो हमारा बजट लाइन है उसी फिक्स्ड बजट लाइन पे हमें हायर लेवल ऑफ सेटिस्फेक्शन गेन करना है. सो हम आईसी थ्री की तरफ शिफ्ट नहीं कर पाएंगे. क्यों? क्योंकि हमें बजट लाइन भी शिफ्ट करनी पड़ेगी. ओके एंड वी हैव टू अटेन द हायर लेवल ऑफ सेटिस्फेक्शन व्हाइल द मनी स्पेंट इज कॉन्स्टेंट. ओके हमारा बजट जो है हमें उसी बजट में हायर लेवल ऑफ सेटिस्फेक्शन गेन करना है. ओके सो हियर पॉइंट ई इज द इक्विलिब्रियम पॉइंट. ओके सो नाउ गाइज व्हाट वी कैन से दैट गुड एक्स का ओएम क्वांटिटी और गुड वाई का ओएन क्वांटिटी, यही है हमारा इक्विलिब्रियम आउटपुट. इक्विलिब्रियम आउटपुट गुड वाई का ओएन और गुड एक्स का ओएम एंड पॉइंट ई इज द इक्विलिब्रियम पॉइंट. ओके सो गाइज वी मे कंक्लूड दिस दैट द कंज्यूमर रीचेज इक्विलिब्रियम एट द पॉइंट ऑफ टेंजेंसी बिटवीन आईसी कर्व एंड प्राइस लाइन. ओके सो गाइज थैंक यू फॉर वॉचिंग द वीडियो. सो गाइज प्लीज लाइक कमेंट एंड सब्सक्राइब एंड इफ देर इज एनी काइंड ऑफ सजेशन देन प्लीज कमेंट इन द कमेंट बॉक्स.